दोस्तों सामने हमारे सब कबूतर खुले पड़े हैं, ये आप देख सकते हैं। चुग भी दिए हैं, पानी पी लिया। तो उधर हमारे पेड़ पर आकर कोयल बोल रही है कि देख सकते हैं, इसकी आवाज़ सुन सकते हैं आप। ये बड़ी कोयल देखो। और इधर हमारे कबूतर चुग रहे हैं ये सब। और पानी भी रखवा के पानी भी पी रहे हैं। और आज मौसम बहुत ही ख़तरनाक हो रहा है, बारिश पड़ने की संभावना है आज की। तो अभी आधे घंटे में पहले मौसम सही था, आधे घंटे के बाद मौसम काली घटा छा रही है। तो हमने इसी वजह से अपने कबूतर सारे खोल दिए हैं, चुहा भी दिए हैं।